दूसरी जो रेमेडी है वो है काली मिर्च, तुलसी और मिश्री से बना हुआ एक काढ़ा। ये काढ़ा आपकी सर्दी, खांसी, गले में खराश या उसकी वजह से अगर आपको बुखार भी आता है तो इन सभी समस्याओं में आपको आराम देगा। तो इसको कैसे बनाना है ये जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपको 7 से 8 पत्ते तुलसी के लेने हैं। इसके साथ में आपको चाहिए होगा आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और 1 चुटकी मिश्री। इन तीनों चीजों को आपको 1 कप जितने पानी में उबाल लेना है और इसको सुबह शाम आपको 2 टाइम ये काढ़ा पीना है। इससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी। अगर आपको सर्दी है, खांसी है, गले में खराश है, गले में दर्द है तो इन सभी समस्याओं में आपको आराम मिलेगा। तो ये भी आप ट्राई कर सकते हो घर पर, इससे भी आपको काफी हद तक फायदा मिलेगा।